ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਾਸ ਪਰਮਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਮਲੋ, ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਫ ਯੂਕੇ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਭਾਈ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਗ੍ਰਹਿ ਵਿਖੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਲਈ ਲਿਆਇਆ। ਭਾਈ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਕਿ 1995 ਤੋਂ ਬੜੈਲ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਕਤਲ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਮਰ ਕੈਦ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ। ਆਓ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਭਾਈ ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਛੁੱਟੀ ਕੱਟਣ ਆਏ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 42 ਦਿਨ ਦੀ ਪਰੋਲ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਉਹ 42 ਦਿਨ ਦੀ ਛੁੱਟੀ ਕੱਟਣ ਆਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਆਓ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੀਏ, ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮਿਲਾਈਏ। ਆਓ ਜੀ। ਸ਼ਮਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਭਾਅ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਾਅ ਜੀ, ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਫ ਯੂਕੇ ਦੀ ਟੀਮ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਰਿਲੀਫ ਯੂਕੇ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਸੀਂ ਸੰਗਤ ਨਾਲ ਆਪ ਜੀ ਨੂੰ ਮਿਲਾਉਣ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਆਪ ਜੀ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਸੰਖੇਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਬਾਰੇ ਦੱਸੋ। ਆਪ ਜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਜੇਲ੍ਹ ਗਏ, ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ 'ਤੇ ਮਤਲਬ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਆਈਆਂ, ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਤਸ਼ੱਦਦ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਕਿੰਨਾ ਸਮਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਕੱਟਿਆ? ਮੈਂ ਸੰਨ 86-87 ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿੰਘਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣਾ ਜੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਵਰਤਨ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ 95 ਤੱਕ ਇਹ ਸਿੰਘ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਫੈਮਲੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ, ਪਨਾਹ ਦਿੰਦਾ ਰਿਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਜੋ ਵੀ ਹੋਈ ਕਰੀ। 1995 ਵਿੱਚ 29 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ 11:30 ਵਜੇ ਸਰਹੰਦ ਪੁਲਿਸ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਜੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਚੱਕਿਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਥਾਣੇ ਦੇ ਵੀ ਉੱਥੇ ਸਰਹੰਦ, ਅਤੇ ਨਾਲ CBI ਨੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਮੈਨੂੰ 2 ਮਹੀਨੇ 10 ਦਿਨ 1995 ਦੇ ਦਸੰਬਰ 10 ਤੱਕ ਇਹਨੇ ਇਨਲੀਗਲ ਕਸਟਡੀ ਵਿੱਚ ਰੱਖ ਕੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਬਹੁਤ ਇਹਨੇ ਤਸੱਦ ਕਰਿਆ, ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਿਆ, ਮੇਰੇ ਸਰੀਰਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੰਨਾ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਬਹੁਤ ਤਸੱਦ ਕਰਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਲੀ ਜਾ ਕੇ ਕੇਸ ਪਾਇਆ CBI ਨੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 1995 ਤੋਂ 1995 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਮੈਂ ਉਸ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਟਾਈਮ ਕੱਟ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜਾ 21 ਸਾਲ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਜੋ ਕਿ ਬੜਾ ਹੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਟਾਈਮ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੱਟਿਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਛੁੱਟੀ 'ਤੇ ਆਏ ਹੋਏ ਹਾਂ ਅੱਜ ਅਸੀਂ। ਅਤੇ ਭਾਅ ਜੀ, 1995 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਦੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂ ਘਰ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਰੇਡ ਪਈ ਜੀ? ਨਹੀਂ ਜੀ, 1995 ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਦੇ ਵੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਨਾ ਪੁਲਿਸ ਕਦੇ ਰੇਡ ਪਈ, ਨਾ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦਾ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਸ਼ੱਕ ਹੋਇਆ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਕੋਈ ਸਿੱਖ ਕਰਨ ਦੀ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਰਹਿੰਦੇ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ। 1995 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਕੇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਸਾਰਾ। ਅਤੇ ਜੋ ਕੌਮ ਦੇ ਮਤਲਬ ਸਾਡੇ ਹੀਰੋ ਨੇ, ਅਤੇ ਭਾਈ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹਵਾਰਾ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸਿੰਘ ਸੀਗੇ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਜਾਂਦੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਸਿੰਘ ਦਾ ਨਾਂ ਜੀ? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀ ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ ਹਵਾਰਾ ਤੇ, ਅੱਛਾ ਜੀ, ਉਸੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਇੱਕ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਸੀ, ਇਹ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹਵਾਰਾ ਦੇ ਨਾਲ ਦਿਦਾਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਉਸਦੀ ਸਿੰਘਣੀ ਵੀ ਨਾਲ ਆਉਂਦੀ ਜੀ ਬੱਚੇ ਕੋਲ, ਇੱਕ ਕੁਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਗ੍ਰੰਥੀ ਦਾ ਜੀ, ਇਹ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਰਹੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਕੇਸ ਬਣਾਇਆ ਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਬੇਅੰਤ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ, ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਹਵਾਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆਉਂਦਾ ਸੀ, ਜਗੋਰ ਸਿੰਘ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੇ ਸੀ, ਉਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਕੇਸ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨੇ ਚੱਕਿਆ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਇਸ ਬਾਰੇ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਦੱਸੋ, ਕਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ 1995 ਕਿੰਨੀ ਉਸ ਤਰੀਕ ਸੀ, ਉਸ ਦਿਨ ਕੀ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਕੀ ਵਾਪਰਿਆ ਉਸ ਦਿਨ, ਘਰ ਕਿਵੇਂ ਆਏ, ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਸਲੂਕ ਸੀ? 1995 ਦੇ 29 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ 11:30 ਵਜੇ ਆ ਕੇ ਕਰਨ ਦਿੱਤਾ, ਛਾਪਾ ਮਾਰਿਆ, ਕੋਈ 100-150 ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮਤਾਂ ਨਾਲ ਬੜੇ ਅਫਸਰ ਅਤੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਰੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਘਰ 'ਤੇ ਚੱਕਿਆ, ਚੱਕ ਕੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਸਟਾਫ ਸਰਹੰਦ ਲੈ ਗਏ, ਉੱਥੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਹੋਰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਬਸ ਇਹਨੇ ਤਸੱਲੀ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ। ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਸਿਰਫ ਇੰਨਾ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਜਗਤਾਰ ਸਿੰਘ ਵਾਰਾ ਕਿੱਥੇ, ਪਰ ਬੇਅੰਤ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਿਲਿਆ, ਇਹੀ ਸੀ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛ ਰਹੇ। ਤਸ਼ੱਦਦ ਕਿੱਦਾਂ ਮਤਲਬ ਕਰਦੇ ਸੀ ਉਹ? ਬਸ ਅਫਸਰ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਸਾਰੇ, ਲੱਤਾਂ ਪਾੜਦੇ ਤੇ ਵੇਲਣੇ ਘੁਮਾਉਂਦੇ ਤੇ ਲਟਕਾ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਤੇ, ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਵੀ ਪਾਉਂਦੇ ਤੇ ਪਾਣੀ 'ਚ ਵੀ ਡੁੱਬ ਡੁੱਬਦੇ, ਬਹੁਤ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤਸੱਦ ਕਰੇ।
किन्ने दिन आप जी ने रखा उ जी थाने थाने तो सिर्फ मैं दो तीन घंटे दो तीन चार घंटे जिनी देर तक मैं इंटरोगेट कर दे उन्नी देर रख दे बाकी फिर प्राइवेट कोठिया च रख दो महीने दस दिन बाद इन्होंने मैं 1995 के 30 सितंबर चल के 10 दिसंबर जाके मैं इन्होंने पेश कर कोर्ट में इन्ने दिन इनलीगल कस्टडी चोरी चक्कर यानी कि ना किसी पेश नहीं कर घर भी नहीं पता कोई घरदान सारे पता लेकिन घरदान इन्होंने एक डेढ़ महीने के बाद मैं पकौड़ा करार दिता घरदान तो यही था भी एक बार आस ये होगी तो भी इसमें मुकाबला बनाते या मारते भी आस खत्म मेरे घरदान नहीं मिला परिवार कौन कौन सी उस परिवार मेरे भरा थे माँ मेरी रली थी और उन्होंने ब्राह्मण के घर के बच्चे थे छोटे छोटे साढ़े तो आप जी के किन्ने बच्चे मेरे तीन बच्चे थे उस टाइम मुंडा एक साल का एक ढाई तीन साल की लड़की थी एक 6 साल की लड़की यानी कि बच्चे बहुत छोटे बहुत बच्चे छोटे थे तो परिवार में भी फिर तंग परेशान की हाँ मेरे नाल मेरे छोटा भरा था उन्हें भी चक्के ले गए उन्हें भी 15-20 दिन उन्होंने उत्थे रखा थाने बाकी साढ़े परिवार की मेरी घरवाली ने भी दो तीन चार बार जानते पूछ गिछ करते जाते थे फिर उस तो बाद एक झूठा केस मेरी माँ से मेरे एक भरा से एक रिश्तेदार से मेरे तो एक जगदार सिंह वर्ग मिला के इन्हें पा नहीं जेल में सू सिर्फ मैं कुछ देर तक इन्होंने कला रखिया उस तो बाद फिर 2 महीने बाद अखबार ने जे फरवरी आ गए फिर उस तो बाद जगदार सिंह अखबार आ जड़े तिने पर सिंह जे चारे इस केस वाले थे सारे ने सू फिर इकट्ठा एक जगह ने रखिया उस सू यही है भी पाबंदियां साढ़े तो जरूर रही सू मिलन मिलन चाहे घरदान ने परेशान भी बहुत कर पिछों पुलिस भी चक ले जाती थी किसी कदम किसी को कदम किसी को होर पूछ गिछ वास्ते परेशान करती रही 3-4 महीने लेकिन जेल के बीच सू भी कल ही रहना साड़ी मुलाकात भी घट वध होंगी थी पहले तो होर अंदर किदां दा सी जी रहन सहन उस समय ते अज अज दा तां जिन्ना ते फर्क पै गया बहुत उस टाइम थोड़ा जिहा औखा मुश्किल समा सी जो स्टार्टिंग मिट गए थोड़े जे उन्होंने सानू समझते है ज्यादा कि साढ़े ना व्यवहार कुछ चंगा नहीं था लेकिन कुछ समय बाद उस जेल प्रशासन ठीक निकलिया उन्होंने सलूक जो चंगा खाना पीना किदां दा सी अंदर अगे खाना पीना स्टार्टिंग भी तो सानू उन्होंने जेल जेल ब्रेक तक तो सू असी आपे सू बंदे दें सुा राशन दे दें कुछ बारहों चल परिवार भेज देता अभी बना के अपना खाना आपे खाते ठीक खाना मिलता ठंड वगैरह भी अंदर बहुत लगती होनी है क्योंकि हाँ ठंडिया होंगे थे फिर उस टाइम तो वो वास्ते घरदों तो अभी अपने गर्म कपड़े या होर चीज़ा रजाइया वगैरह मंगाते तो परेशानी करद बहुत रही थी कपड़े लेके जाने फिर लेके आने सरदार के होर भी जो समान लेके आते थे देख आते थे बड़ी परेशानी इकट्ठी करते साढ़े नालों ज़्यादा परेशानी जी है वो करदे नहीं इकट्ठी करती मुश्किल भी आदि दो दो घंटे बैठना सवेर तो चले जाना सारा दिन बसा च घूमना फिर जाके सारी मुलाकात करनी फिर वापस आना शाम तक फिर जेल दे विच किन्ना समा बंद रखते सी आपने स्टार्टिंग विच थोड़े दिन रखे इन्होंने उस तो बाद नहीं सानू इन्नी पाबंदी नहीं उस तो बाद फिर इन्होंने रूटीन भी सानू सवेरे स्कूल 12 बजे तक 12 से 3 फिर बंद फिर शाम ने 6-7 बजे तो फिर काफ़ी समा तुसी भाई जगतार सिंह अवारा जी नाल जेल हाँ जी असी जेल ब्रेक तक इकट्ठे ही रहे इको कम कमरे च रहे तो साड़ी बैरक जी को बाकी नाले साढ़े उसी बैरक के बच्चे नाले गुरद्वारे तक उत्थे असी नितनेम करते पाठ करते गुरु महाराज की सेवा करते इस करके साड़ा जिहड़ा टाइम है महाराज की हजूरी च बड़ा सौखा निकलिया क्योंकि परमेश्वर का साढ़े नाल हथ रहा इस करके सानू सब तो बड़ी गल जी जेल के बच्चे रही कि असी अपने गुरु नाल जुड़े रहे बाणी पढ़ते रहे तो गुरुद्वारे सेवा करते रहे और जी है सारी सेवा ही मैं खुद आप करता रहा जगतार सिंह वारा असी इकट्ठे ही तारा जगतार सिंह वारा परमजीत और जिन्हें भी सारे सिंह थे सत्ते अठे नसीब सिंह नवजोत सिंह गुरमीत सिंह लखविंदर सिंह पहले स्टार्टिंग बच्चे कमरपाल सिंह धामी भी साढ़े को इकट्ठे ही रहे अंदर वो प्रैक्टिस भी करते रहते रनिंग करते रहते वालीबाल रोज खेल एक चंगा प्लेयर था पहले भी बाहर वो इस मूवमेंट तो पहले भी वो बाहर वालीबाल खेल रहा एक चंगा प्लेयर
क्योंकि उस दिन तो मेरा बहुत लंबा समा जो गाथम वाले ना बहुत लंबा समा असं इकट्ठे रहे भगौड़ा तो होया उस टाइम बाद तो फिर नहीं अस इकट्ठे भगौड़ा आने तो पहला भी वेद मेरे जोड़े मूवमेंट न जुड़िया हुआ करता संबंध रहे हैं पिंड में आने दो भाजी जदों असी आए घर तो आप जी दे जो पिछला घर है असी वो वेख्या जो खंडर बन चुकया ये घर की हालत इदा दी क्यों है ये कदों तो है ये तो मेरे जाने तो बाद फिर खुद मैं जो घर सामने वाला बंदा जेल च बैठ गया तो पिछले परिवार जो मैं बच्चे छोटे थे इन सामने होने तो हौली हौली करके हो खंडर बन ते तुसी उस घर च ही रहिंदे सी पर ना असी उस घर च रहिंदे अपने फिर हम दूए से भरा मेरे साझे इकट्ठे रहने हूँ जदों तुसी छुट्टी कट्टन आने हो फिर तुसी ये साढ़ा साझा परिवार जो घर है उसी च रहने बनाने वास्ते करने ठीक है यानी कि जदों हुण तुसी पक्की रिहाई तुहाडी होएगी तो तुसी उस घर नूं दुबारा तैयार करना पऊ जी दुबारा तैयार करना पैणा जी सारा बेटे का भी विआह करना उदो फिर हाँ जी उदो भी करूंगा यानी कि हजे उदे वास्ते भी कोई घर हजे उदा है नहीं कुछ नहीं हले तो जी साझा परिवार है साडा बैठे उदे विच पंज भरा असीं थोड़ा गाने तुसीं देख रहे जिन्ने कि बैठे इक इक कमरा सानूं आउंदा जी असीं देखीए मन ते फिर भाजी जदों जेल ब्रेक होया जेल ब्रेक दे विच जिहड़े सिंह जेल चों निकल गए पिछे आप जी रह गए जेल च ते तुहाडे ते तशद्दुद होया जिद्दां बाहर बहुत तशद्दुद होया साडे एक साल तक तां इन्हां ने बंद रखिया जेल ब्रेक तो बाद उस तो तीसरे दिन सानूं बंद करते चक्के एक साल तक साडी हो गया उस टाइम मेरा मुंडा सारे 8-9-10 साल का था एक साल तक तो इहदी मुलाकात भी नहीं करनी पई ते उदों मुकम्मल ही बंद करता जी बिल्कुल हाँ मुकम्मल बंद सानूं सिर्फ 2-3 घंटे दिन में खोल दिए बाकी मुकम्मल किया फिर कोर्टा में जो एप्लीकेशन आई जजा ने किया ता तो बाद फिर खुलने लगे एक थोड़ा जहा दायरा ही तो बनाते बस उसी सामने एक साल पूरा तंग पहले तो डरते ही नहीं परिवार 3-4 महीने मुलाकात करेंगे 4 महीने साढ़े साढ़े 3 महीने मुलाकात करनी कोई नहीं क्या करता डरते थे सारे उस टाइम जेल ब्रेक के मेरे भरा ने भी काफ़ी चक लगे थे छोटा भरा जरा उन्होंने भी चक लगे थे पुलिस वाले इस करके डरते 4 महीने का पहले मुलाकात करी नहीं उस तो बाद फिर एक अद्धी मुलाकात कर रहे थे फिर थोड़ा जा कर राहत मिलने लगी है लेकिन वो परेशानी तो है थी मुलाकात पर टाइम बहुत घट रहा सिर्फ 15-20 मिनट मुलाकात कराते थे वो भी हफ्ते दिन एक बार कराने फिर दोबारा इनकुआरियाँ करियाँ फिर मुलाकात चालू करियाँ कोई रिश्तेदार नहीं थे मिलने लगे तो जे घर तो कोई खाना बनाना मिला कुछ नहीं कोई चीज़ नहीं थी कुछ भी नहीं सी हूँ हूँ भी इस टाइम भी बड़े जेल भी था सिर्फ कोई फल फ्रूट ही जा सकता होर कोई चीज़ बाहर नहीं जाती कपड़ा जा सकता जो अपना पाना या फल फ्रूट हो कोई भी चीज़ नहीं जा सकता तो इस लंबे अरसे 1995 तो लैके अज 2016 हो गया तुसी कितनी बार छुट्टी आए हो जिसनों परोल कहते हैं 42 दिन की ये हूँ 2013 तो बाद साड़ी परोल शुरू हूँ मैं 5-4 छुट्टियाँ कर चुका हूँ यानी कि 18-19 साल तुसी बिल्कुल बंद सिर्फ दो एक बार मैं अपनी लड़की के ब्याह भी आया पहली दिन 2 दिन बाद तो भी मेरे पुलिस लड़ी सवेरे आना शाम जाना 70 बंदे पुलिस के सारे घर में घेर लेंगे जो ब्याह होंगे उदम भी घेर लेंगे ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਜੀ ਹੁਣ ਵੀ ਥਾਣਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵਗੈਰਾ ਲੱਗਦੀ ਆ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ 2 ਵਾਰੀ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਆਉਣੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਹਰ ਟਾਈਮ ਦਿਮਾਗ 'ਤੇ ਉਹ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਬਣਾਈ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਹਾਂ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਤਾਂ ਬਣੇ ਨਾ ਕਦੇ ਵੀ ਆ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹ ਨਾਮ ਵੀ ਸਾਹਮਣੇ ਹੁੰਦੇ ਹੋ CID 'ਚ ਗੁਪਤ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਹੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਘਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰ ਹੋ ਕੇ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਘਰ ਤਾਂ ਹੈ ਜਿੰਨੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੂਰੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰਵੱਈਆ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਰਵੱਈਆ ਤਾਂ ਉਸ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫੈਸਲੇ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਹੈ
किसी ने कोई साड़ी मदद नहीं करी, सबको खिलाफ है, खुद मेरे खिलाफ ही ना कोई गवाह नहीं थे कुछ नहीं, तब मैंने सजी तके ने सजी करी। ते पाजी इन्ना लम्मा समा इन्ना लम्मा अरसा जेल च रहे आप जी, ते ए समय दौरान आप दे परिवार दी जां आप जी दी कोई मदद होई किसी संस्था वालों? पहले तो किसी ने साड़ी मदद नहीं करी, सर सानू एक वकील है जिहड़ा चाल है उन्हें साड़ा केस लड़िया, वो सानू उहदा बड़ा धन्नवाद कर दी, और किसी ने उस टाइम तक साड़ी किसी ने मदद नहीं करी। सिर्फ तो जिस टाइम असीं छुट्टियां आने लगियां उस तो पहले सिख रिलीफ फंड ने साड़ी मदद शुरू करी, पहले पहले साल भी सानू उन्हें 5-5 लाख रुपये भी दिता, उस तो बाद भी हुण वो साड़ी मदद करते रहने जिन्नी भी उन्होंने साड़ी वो करते, पर उन्होंने एक सानू मदद करी लेकिन होर किसी संस्था ने साड़ी कदे भी कोई मदद नहीं करी, ना कोई सामने आ गया ना कोई साड़े नाल किसी ने करी, तो एक उही संस्था जिहड़ी साड़ी सुनी जी ने। भाजी विदेशों विच बैठे सिख संगत नूं ते सिख रिलीफ यूके दी टीम नूं ते तुसीं कुछ कहना चाहुंदे हो? मैं तां बलवीर सिंह बैस ते जोगा सिंह भाई जोगा सिंह जी बहुत बहुत धन्नवाद हां जिन्हां ने एक रिलीफ फंड अपना तैयार करके संस्था तैयार करके जिहड़ी सिंघां दी मदद कर रहे हैं ते केस लड़ रहे हैं ते होर भी जेलां विच बैठे सिंघां दी मदद कर रहे हैं, इन्हां दा बहुत बहुत धन्नवाद है। तो बेनती करना कि सारी संगत में रल के इन्होंने मिल के अगे भी होर भी सिंगा की बहुत मदद करनी चाहिए, ता कि वो सिंह जोड़े इन्नी देर जेलों से रह चुके हैं उन्होंने हालत खराब जो फाइनैशियल तौर पर हुई है उन्होंने पूरी कर पी उन्होंने मदद कर, बहुत बहुत धन्यवाद उन्होंने, अच्छा इन्होंने बहुत धन्यवाद करते हैं बैस सिंह का, भाई योगा सिंह का, भाई खालसा, भाई।